दोस्तों, लगभग देश के अनेक भागों में घनघोर कोहरा, अत्यंत भारी बारिश, पहाड़ी इलाकों में जबरदस्त बर्फबारी के साथ सर्दी का आगमन हो चुका है। आप देख रहे हैं आरजे वेदर। अगर आप पहली बार जुड़े हैं तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि मौसम की पल पल की जानकारी आपको तुरंत मिल सके। बात शुरू करते हैं राजस्थान से। तो राजस्थान में एक नए पश्चिमी विक्षोभ के कारण ठंडी हवाओं का प्रभाव बढ़ा है और तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। पंजाब, पश्चिम राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली और हिमाचल प्रदेश में भी कोहरे का असर देखा जा सकता है। इन इलाकों में घना कोहरा और दृश्यता कम होने की संभावना है, जिससे सड़क यातायात पर असर पड़ सकता है। बात अगर मध्य प्रदेश की करें तो पाकिस्तान के आसपास द्रोणिका के रूप में बना हुआ पश्चिमी विक्षोभ आगे बढ़ते ही निष्क्रिय हो गया है, जिससे हवाओं का रुख उत्तरी एवं उत्तर पूर्वी हो गया है और देश के पश्चिमोत्तर क्षेत्र में जेट स्ट्रीम बना हुआ है। ऐसे में मध्य प्रदेश में दिन और रात के तापमान में गिरावट होने की संभावना बढ़ गई है। अभी 3-4 दिन तक रात के तापमान में गिरावट होने का सिलसिला बना रह सकता है। प्रदेश में न्यूनतम तापमान में 3 से 4 डिग्री सेल्सियस तो अधिकतम तापमान में भी 1 से 2 डिग्री तक कमी आ सकती है। वैसे मध्य प्रदेश में दिसंबर में सागर संभाग के जिले निवाड़ी, टीकमगढ़, छतरपुर और पन्ना, रीवा संभाग के मऊगंज, सीधी और सिंगरौली, जबलपुर संभाग के मंडला और डिंडोरी, इंदौर संभाग के झाबुआ, इंदौर और धार के उत्तरी हिस्से और पूर्वी ग्वालियर चंबल संभाग में जबरदस्त कड़ाके की ठंड पड़ेगी। निवाड़ी, टीकमगढ़, छतरपुर, पन्ना, मऊगंज, सीधी, सिंगरौली, मंडला, डिंडोरी, झाबुआ, धार, उज्जैन, सीहोर, विदिशा, राजगढ़ और ग्वालियर चंबल में ठिठुरन बढ़ेगी। वहीं दिल्ली और उसके आसपास के क्षेत्रों में भी न्यूनतम तापमान में गिरावट आई है। अगले 4 से 5 दिनों तक उत्तर पश्चिम भारत में तापमान 2 से 3 डिग्री सेल्सियस तक गिर सकता है, जिससे सर्दी का असर और भी बढ़ेगा। मौसम विभाग के अनुसार जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में ताज़ा बर्फबारी हो रही है और ये बर्फबारी काफ़ी हो रही है, जिसके कारण उत्तर भारत के मैदानी इलाकों में तापमान में गिरावट और मौसम में बदलाव की पूरी संभावना बन गई है। राजस्थान, पंजाब, दिल्ली, हरियाणा, उत्तरी पूर्व उत्तर प्रदेश और बिहार के 20 जिलों में मौसम का मिजाज बदल गया है। यहाँ ठंड बढ़ सकती है। दूसरी तरफ दक्षिण भारत के राज्य जैसे तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक में बारिश का सिलसिला जारी है। मौसम विभाग के अनुसार पूर्वोत्तर मानसून का असर अभी भी मजबूत बना हुआ है, जिसके कारण इन राज्यों में भारी बारिश हो रही है। केवल केरल में 150 मिलीमीटर और तमिलनाडु तथा पुडुचेरी में 120 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। अब आप सोच सकते हैं कि बारिश कितनी हो रही है। बेंगलुरु, चेन्नई, तिरुवनंतपुरम और आंध्र प्रदेश के अंतर्देशीय क्षेत्रों में 4-5 दिनों तक भारी बारिश की संभावना और जता दी गई है। बेंगलुरु में मूसलाधार बारिश हुई है और बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग ने चेतावनी दी है कि इन क्षेत्रों में भारी बारिश के कारण जनजीवन प्रभावित हो सकता है और सामान्य गतिविधियों में भी व्यवधान उत्पन्न हो सकता है। मौसम विभाग का पूर्वानुमान अगर देखें तो पूर्वानुमान यह है कि अगले कुछ दिनों में मध्य और उत्तर पश्चिम भारत में तापमान में गिरावट जारी रहेगी। दिल्ली और आसपास के क्षेत्रों में रात का तापमान 11 से 12 डिग्री तक पहुंच सकता है। वहीं दक्षिणी, पश्चिमी और पूर्वी भारत में भी तापमान में गिरावट की संभावना है, जिससे सर्दी बढ़ सकती है। दक्षिण भारत में भारी बारिश का असर अभी भी जारी है और रहेगा और इन क्षेत्रों में अगले कुछ दिनों तक बारिश के चलते जल भराव और यातायात में दिक्कतें भी हो सकती है। तो दोस्तों, यह थी अभी तक की मौसम की जानकारी जो हमने आपके साथ साझा की। हमारे पास जो ही नई कोई जानकारी आएगी हम आपके बीच फिर से उपस्थित होंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।